दोस्तों एरोप्लेन के पायलट की जॉब बेहद ही ज्यादा मुश्किल होती है और अगर आप में से बहुत लोगों को ये लगता है कि जो एरोप्लेन के पायलट होते हैं वो किसी भी प्लेन को उड़ा सकते हैं तो आप बिल्कुल गलत हो। और अगर वे उड़ा भी सकते हैं तो उन्हें इसकी परमिशन नहीं दी जाती है। फॉर एग्जाम्पल बोइंग का पायलट एयरबस को नहीं उड़ा सकता है, जबकि एक बोइंग 737 का पायलट बोइंग 737-100, बोइंग 737-200, 400 को उड़ा सकता है। सीधे शब्दों में कहें तो एक बोइंग 737 का पायलट हर वो प्लेन को उड़ा सकता है जिसके नंबर्स की स्टार्टिंग 737 से होती है, क्योंकि उसका कंट्रोल सिस्टम सेम होता है। इसी तरह एयरबस A320 को पायलट A318, A319 और A321 जैसे प्लेन्स को उड़ा सकता है। टेक्निकल भाषा में इसे टाइप रेटिंग कहा जाता है। दोस्तों ऐसी जानकारी भरी वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू।